आप देख सकते हैं ये सरफेस ग्राइंडर है। ये सेकंड हैंड है। ये अभी बिक चुका है। ये सूरत में ही जा रहा है, उधना सिटी में। ये भाई लेके गए हुए हैं। अगर इस तरह के सरफेस ग्राइंडर, लेथ मशीन, ड्रिल मशीन, स्लॉटिंग मिलिंग सेकंड नया कोई भी चाहिए तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आपको आना कहाँ होगा? नाइस मशीन टूल्स, उधना सूरत गुजरात। मिलते हैं। जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक से सब्सक्राइब करना।